टेस्ट करके बता रही हूँ आपको कहवा। मज़े का बना है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दिल्ली के चटखाने में आप सबको खुशामदीद करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह से आज हम बना रहे हैं कहवा। सर्दी के लिए गला खराश, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। इसके लिए मैंने आधा चम्मच हल्दी ली है, एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है और ये मैंने अदरक सुखाई थी आधा चम्मच ली है। शहद आप अपने हिसाब से मीठा कर लीजिएगा। कहवे को 2 कप पानी लूँगी कहवे के लिए। मैंने चूल्हा जला लिया है, भगोना रखा है, ये मैं 1 कप पानी डाल रही हूँ, 1 कप और डालूंगी, 2 कप पानी, एक दालचीनी का टुकड़ा, अदरक, हल्दी, इसको मैं पकाऊंगी 5 से 8 मिनट। देखें उबाल आ गया है, कहवा पकना शुरू हो गया है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गले में खराश बहुत ज़्यादा होती है सर्दियों में, ज़रूर ट्राई करिएगा। और प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुझे आप सबके साथ और प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और प्लीज़ जो नए देखने वाले मेरी वीडियोस को, वो बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलें, इससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आएगा। कहवा रेडी हो गया, देखें पक चुका है। अब मैं इसको कप में निकाल रही हूँ, कहवे को कप में निकाल रही हूँ। ये देखें मैंने कहवा कप में निकाल लिया और अब हम शहद डालेंगे। आप लोग मीठा अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम ज़्यादा। आप लोग ज़रूर ट्राई करें। अभी ठंड के मौसम में सबको खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गले में खराश, टेस्ट करके बता रही हूँ आपको कहवा। मज़े का बना है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। माशाल्लाह से कहवा रेडी हो गया, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुझे आप सबके साथ और प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह हाफिज़।